أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أنزل عليكم من الغم بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متتم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون صدق الله العظيم. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیز اور بزرگو، یہ قرآن مقدس کے چوتھے پارے کی سورہ آل عمران کی پاکیزہ، نورانی، مبارک، باعظمت، مطہر آیتیں ہیں. دعا کیجئے رب العزت والجلال ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑا قریب آ جائیے، اتنی گرمی نہیں ہے اب ماشاء اللہ. باقاعدہ اتنی دور اللہ رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کی آیات میں غزوہ احد کا تذکرہ فرمایا اور غزوہ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے، دندان مبارک شہید ہوئے، خود کی کڑیاں آپ کے چبھیں، 70 صحابہ شہید ہوئے. رنج اور غم صدمے کا عالم تھا. حق تعالی شانہو نے اوپر یہ بتایا، فاصابہم غمم بغم، تمہاری وجہ سے نبی کو غم پہنچا تو اللہ نے تمہیں غم پہنچا دیا. اللہ کے نبی کا غم کیا تھا کہ انہوں نے جو تیر انداز مقرر کیے تھے اور کہا تھا یہاں سے جگہ نہ چھوڑنا، انہوں نے وہ جگہ چھوڑ دی. لیکن جان بوجھ کے انہوں نے ایسا نہیں کیا، انہوں نے یہ سوچ کے ایسا کیا جنگ ختم ہو چکی. اللہ کے نبی کے فرمانے کا یہ منشا نہیں تھا. اس کو کہتے ہیں غلطی، مگر غلطی دو طرح کی ہوتی ہے.
एक गलती करना अल्लाह की नाफरमानी समझते हुए और एक गलती हो जाना, सोचा हमने कुछ और था मगर वो सोच हमारी सही नहीं थी, इसको कहते हैं खताए इज्तिहादी, और फिक्र किया उसमें गलती हो गई। क्या गौर व फिक्र किया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया तो था यहाँ से न हटना, मगर आपके फरमाने का ये मंशा नहीं था कि जंग ख़त्म हो जाए फिर भी न हटना, इसलिए वहाँ से वो नीचे आ गए। लेकिन ये भी उनको नहीं करना चाहिए था, इसके नतीजे में इंतशार बरपा हुआ, पीछे से दुश्मन हमला आवर हुआ और जो भागा हुआ दुश्मन तब पलट आया, मुसलमानों का नुकसान हुआ, सहाबा का दिल ज़ख्मी हुआ, 70 सहाबा शहीद, बाकी ज़ख्मी, अल्लाह के नबी ज़ख्मी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया हमने गम पे तुम्हें गम दिया, चूँकि नबी को गम पहुँचा था तुमसे, हमने तुम्हें उसके बदले में गम दिया। फिर आगे अल्लाह क्या कह रहा है, उस गम को दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने एक इनाम का ज़िक्र किया, जो गम तुम्हें पहुंचा था उस गम को दूर करने के लिए अल्लाह के इनाम का ज़िक्र कर रहा है। इनाम किसे दिया जाता है, किसे दिया जाता है, जिनसे अल्लाह खफा होता है, जिनसे अल्लाह खुश है। बेचारों से कसूर हो गया, गलती हो गई, गम भी इनको मिल गया, लेकिन अगर ये ज़्यादा गम रहा तो इनके हौसले पस्त हो जाएंगे, फिर ये दीन की खिदमत कैसे करेंगे। फिर अल्लाह के नबी के सहाबा थे कौन, अल्लाह के नबी के आशिक, हुजूर को मेरी वजह से तकलीफ़ पहुँची है, ये सोच सोच के उनका दिमाग बोझल हो जाएगा, सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाएगी, इसलिए अल्लाह ताला ने सहाबा की हौसला अफज़ाई की और कहा हमने तुम्हारा गम दूर करने के लिए एक इनाम भी तुम्हें दिया था, पता है क्या इनाम दिया, सुनिए। अल्लाह ताला फरमाता है सुम्मा अंजल अलैकुम मिन बादिल गम्मी अमना, फिर भेजी तुम्हारे लिए गम के बाद अमना, चैन और राहत की चीज़, उस गम को धोने के लिए, उस गम का असर ज़ायल करने के लिए फिर हमने क्या किया, तुम्हारे ऊपर एक राहत और चैन की चीज़ भेजी। वो राहत और चैन की चीज़ क्या थी, खुद फरमाया नुआसन, यानी ऊंग, क्या चीज़, ऊंग, ऊंग जानते हैं क्या होती है, लाल लाल होती है ना, सफ़ेद होती है, नींद से पहले जो कैफियत तारी होती है आदमी पर, आंखें बंद हो रही हैं, जिसको कहते हैं औंघाना, ऊंग तारी कर दी, यानी नींद तारी कर दी अल्लाह ताला ने। ताइफतम मिनकुम यग्शा, ताइफतम मिनकुम, वो नींद गालिब आ गई तुम में से एक जमात पर। वो कौन सी जमात थी, सहाबा की, मुखलिसीन की जमात, ऐन मैदान जंग में दुश्मन चला गया, थकन से तूर हैं, सदमे से दिमाग बोझल है, इस गम को भुलाने के लिए, इस गम को हल्का करने के लिए अल्लाह कहता हमने तुम्हारे ऊपर नींद तारी कर दी, ऊंग तारी कर दी, इनाम दिया तुम्हें। क्यों, नींद से क्या होता है, कोई बदल नहीं है दुनिया में इसका। वजालना नौमकुम सुबाता, हमने नींद को बनाया है तुम्हारे लिए राहत की चीज़। सुबात कहते हैं सप्त, उसके माने काट देना, नींद को काटने की चीज़ बनाया, यानी नींद के ज़रिए से अल्लाह ताला गमों को, थकन को काट देता है और आदमी ताज़ा दम हो जाता है। टेंशन था बहुत ज़्यादा और नींद आ गई तो फिर
टेंशन ख़त्म होता है, नहीं होता? इसके लिए जब नहीं आती है नींद तो ये बीमारी है, आदमी पागल हो जाता है, इलाज की ज़रूरत पेश आती, नींद लाने के लिए दवाएं खाना पड़ती। अल्लाह ने अजीब चीज़ बनाई, ये नेमत है अल्लाह ताला की, और ऐसी नेमत है जो अल्लाह ताला ने जबरी तौर पर सबको दे दी। यदि वो सोना नहीं चाहता है मगर फिर भी आंखों में खुमार भरा हुआ, सुला दिया ताकि ये बंदे की थकन ख़त्म हो जाए। और उसके लिए अल्लाह ने कौन सा वक्त रखा है, दिन का या रात का? वजअलना लैला लिबासा, हमने रात को पर्दे की चीज़ बनाया। रात में अंधेरा होता है और नींद आम तौर पर उजाले में आती है। कब आती है? अंधेरे में आती है। और कब आती है? जब खूब तेज़ गर्मी हो, दिन में सूरज की गर्मी है और रात को चाँद की रोशनी है और दिन में सूरज की रोशनी है, मगर सूरज की रोशनी भी है और उसमें तमाज़त और हीट गर्मी है। रात को चाँद की रोशनी है और उसमें ठंडक है, अंधेरा भी किया। कभी कभी नींद को लाने के लिए बाकायदा अंधेरा किया जाता है, तेज़ रोशनी वाले बल्ब बंद कर दिए जाते हैं और रात को ख़ास किस्म का बल्ब जलाया जाता है ना? क्या नाम है उसका? ज़ीरो नहीं, नाइट बल्ब, रात की रोशनी के लिए, कम रोशनी, मध्यम रोशनी। तो ये कुदरत की तरफ से निज़ाम। उसके अलावा एक ही वक्त में सबको नींद आ रही। अगर लोग मशवरा करते कि 8 बजे हम लोग सो जाया करेंगे तो कितने लोग इसकी पाबंदी करते? आज कितने लोग पाबंदी करते? किसी की दुकान खुली है, कोई खटखट कर रहा, किसी का कारखाना है, आवाज़ें आ रही हैं। नहीं, रात के वक्त में सबके ऊपर नींद अल्लाह ने तारी कर दी। कोई बगावत करे एक अलग बात है, लेकिन उसका जो वक्त है उस पर नींद आती है। और फिर अजीब गरीब मामला, न सिर्फ इंसानों को बल्कि जानवरों के ऊपर भी नींद तारी कर दी। परिंदे, दरिंदे, अगर नींद नहीं इनके ऊपर आएगी तो ये क्या, शेर दहाड़ेगा और उसकी दहाड़ से आँख खुल जाएगी। भेड़िए और चीते, चरिंद और परिंद, चिड़िया, सबका चहचहाना बंद, एक सन्नाटा, एक सुकून तारी होता है। तो नींद राहत की चीज़ अल्लाह ने बनाई, लेकिन नींद आती कहाँ है? नींद आती कहाँ है? आग के ऊपर नींद नहीं आती, आग के बिस्तर पे नहीं आती, पेट में दर्द हो जब भी नहीं आती, तेज़ बुखार हो जब भी नहीं आती। नींद आती है जब सुकून का माहौल हो। लेकिन ऐसे माहौल में नींद आना जब खौफ हो दुश्मन का, ये क्या है? ये अल्लाह का, बोलो, इनाम है। वहाँ नींद आती नहीं, मैदान जंग में कहीं नींद आती? अपनी जान की फिक्र है, दुश्मन का खौफ है, वहाँ नींद का आना क्या है? इसका मतलब यह है कि ये अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह सुलाना चाहता है, अल्लाह अपने बंदों के दिमाग को हल्का करना चाहता है, अल्लाह उनकी फिक्रों को, उनकी तशवीश को, उनकी थकन को दूर करना चाहता है। इसीलिए हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, अन्नुआसु फिल हर्ब फिल क़िताल मिन अल्लाह, मैदान जंग में अगर नींद आए तो ये अल्लाह की तरफ से, वफिस सलात, और नमाज में अगर नींद आए और दरस कुरान में अगर नींद आए,
जहाँ दीन की बातें हो रही वहाँ अगर नींद आए, ये अल्लाह की तरफ से नहीं, मैंने शैतान, ये शैतान की तरफ से। इसलिए आदमी को होशियार रहना चाहिए, कहीं शैतान हमारे ऊपर हमला तो नहीं कर रहा है। तो अल्लाह ताला ने सहाबे किराम के ऊपर इनाम फरमाई, यानी उनसे गलती हुई, उनको गम भी दिया, और गम देने के बाद इतनी मोहब्बत है सहाबे किराम से, उनके गम को दूर करने के लिए अल्लाह ने उनको इनाम भी दिया। अल्लाह को अपने तमाम ईमान वालों से मोहब्बत है, और जितना ज़बरदस्त ईमान है उतनी ज़्यादा मोहब्बत है। सहाबा का ईमान सबसे मजबूत, अल्लाह ताला ने उनसे बड़ी मोहब्बत फरमाई। वैसे है अल्लाह को हर ईमान वाले से मोहब्बत, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत से अल्लाह ताला को बड़ा प्यार, बड़ी मोहब्बत है। इसलिए अल्लाह ताला ने नबी के सदक़े में इस उम्मत को बहुत नवाजा है, बहुत नवाजा, इतना किसी नबी की उम्मत को नहीं नवाजा। का नवाजा क्या, आदमी की ज़िंदगी अगर कम हो ये नवाजिश है, या अगर ज़्यादा हो ये नवाजिश है, क्या है बोलो, सोच रहे हैं क्या? ज़िंदगी अगर कम हो ये नवाजिश है, ये ज़िंदगी लंबी हो, तवील हो, बढ़ा दी जाए, बहुत दिनों के बाद मौत आए, ये नवाजिश है, क्या नवाजिश है? ज़िंदगी ज़्यादा हो। मगर अजीब बात है, अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से पहले जितने पैगंबर हैं उन सब की उम्मतों की जो उम्रें हैं वो ज़्यादा रखी हैं, और अपने महबूब की उम्मत की उम्रें कम रखी हैं। ये कैसी नवाजिश साहब, उनकी उम्रें ज़्यादा और नबी की उम्मत की उम्रें कम। जिसकी ज़्यादा उम्र है वो ज़्यादा नमाज पढ़ लेगा, ज़्यादा वो नेक काम कर लेगा, जिसकी उम्र कम है वो अगर बिल्कुल गफलत नहीं करेगा फिर भी ज़्यादा उम्र वाले से तो कम ही होगा। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन आमार उम्मती बैन सबईन व सित्तीन वक़ल्लम मन यजूज़ु ज़ालिक, मेरी उम्मत के लोगों की उम्रें 60 और 70 साल के बीच में हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, हुजूर का फरमान कितना सच्चा है, हमें अपनी आँखों से दिख रहा नहीं दिख रहा, 60-70 साल हुए और उसके बाद दुनिया से रुखसत। ज़्यादातर लोग, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक कितनी है, 63 साल, और सिद्दीक़ अकबर की उम्र कितनी है, आप सोच रहे हैं कि नहीं ये तो मालूम नहीं, कोई बोले तो हम भी बोल देंगे, कितनी है, 63 साल। और फारूक आज़म की उम्र कितनी है, 63 साल। या अल्लाह, ये तो अजीब बात है, आदमी ये तो हो सकता है हुजूर ने सजदा किया हम भी सजदा कर लें, लेकिन अल्लाह के नबी की उम्र 63 साल, हम भी 63 साल ही तक ज़िंदा रहेंगे, ये किसी के बस में नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इख्तियारी होती हैं, अपने बस में होती हैं, कुछ चीज़ें इख्तियारी नहीं, गैर इख्तियारी होती, अपने बस में नहीं होती। तो जो चीज़ें इख्तियारी हैं उनमें इत्तिबा करना, नकल करना ये आसान है, लेकिन जो अपने बस में नहीं है उसमें नबी की पैरवी करना और नबी जैसा अपना मामला करना, ये तो बड़ा, ये तो बंदे के हाथ में है ही नहीं। मगर अल्लाहु अकबर, ये कैसे थे नबी करीम अलैहिस्सलाम के दोनों साथी हज़रत सिद्दीक अकबर और फारूक आज़म, कि हर चीज़ में नबी के साथ, हर वक्त नबी के साथ, हर मामले में नबी के साथ। जब सैयदना हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु का जनाजा ला कर के रखा गया हुजरे अकदस के सामने, तो अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक आदमी आया मेरे पीछे और उसने मेरे कंधे पे हाथ रखा और कहने लगा, मुझे पहले से यकीन था तुम तीनों एक ही जगह दफनाए जाओगे, मुझे पहले से यकीन था, इसलिए कि मैं सुनता था नबी करीम अलैहिस्सलाम से आप अपने साथ तुम दोनों का ज़िक्र ज़रूर करते थे, आप कहते थे
ذهبت انا وابو بكر وعمر, میں گیا اور میرے ساتھ ابو بکر و عمر گئے. دخلت انا وابو بکر وعمر, اور میں فلا جگہ پہنچا اور ابو بکر و عمر میرے ساتھ تھے. خرجت انا وابو بکر وعمر, میں فلا جگہ سے نکلا اور ابو بکر و عمر میرے ساتھ نکلے. یہی کہتے تھے آپ. آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی ایک بیل کے اوپر سوار ہونے لگا, تو بیل بولا ہم سواری کے لیے نہیں پیدا کیے گئے ہیں. تو صحابہ نے کہا بیل بھی کہیں بات کرتا ہے. آپ نے فرمایا اومنو, میں بھی اس پر ایمان رکھتا ہوں, ابو بکر و عمر, اور ابو بکر و عمر کا بھی ایمان, اور حالانکہ ابو بکر و عمر وہاں موجود بھی نہیں تھے. یہ تھا ابو بکر و عمر کا ہر وقت نبی کا ساتھ. آپ نے ایک ہاتھ میں حضرت صدیق اکبر کا ہاتھ پکڑا اور دوسرے میں فاروق اعظم کا ہاتھ پکڑا اور یوں اٹھایا, ہاکذا نبعث یوم القیامۃ انشاءاللہ, قیامت کے دن بھی ہم اسی طرح آئیں گے, صدیق اکبر ساتھ میں اور فاروق اعظم ساتھ میں. پھر میدان محشر میں پہنچیں گے اور کہاں حوض کوثر پر اپنی امت کا انتظار کریں گے. حوض کوثر کے چار کونے ہیں, ان چاروں کونوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ چاروں خلفاء ہوں گے, صدیق اکبر, فاروق اعظم, عثمان غنی اور علی مرتضی. اور ان میں سے جس کسی کے پاس جو جائے گا کوثر کا جام پینے کے لیے, اگر اس کے دل میں ان چاروں میں سے کسی کی طرف سے نفرت ہوگی, بغض ہوگا, تو ان چاروں میں سے کوئی بھی اس کو جام کوثر نہیں دے گا, جاؤ تمہارے لیے یہاں نہیں. تو فرمایا کہ اس شخص نے یہ کہا کہ مجھے پہلے سے یقین تھا کہ تم دونوں تینوں ایک ہی جگہ دفن ہو گئے. پھر اس کے بعد اس نے یہ بھی کہا, اللہ کی قسم یہ آدمی جو لیٹا ہوا ہے کفن پہنے ہوئے, اس کے بعد دنیا میں کوئی بچا نہیں کہ اس کے نام عمل, اس کی نیکیوں کو دیکھ کر میں تمنا کروں کہ اے اللہ میرا بھی اعمال نامہ ایسا ہی ہو جائے, اس کے بعد کوئی نہیں بچا. یہی وہ آدمی ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں نے کہا دیکھے ہے کون یہ. فرماتے میں نے جو پیچھے مڑ کے دیکھا تو پتا ہے کون تھا, فیضہ ہو علی ابن ابی طالب و عینہ ہو تغریفان. اور فرمایا میں نے دیکھا وہ حضرت علی ہیں اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے. ہر وقت ساتھ میں, اور حتیٰ کی زندگی میں بھی اللہ نے ان کو ساتھ کر دیا. 63 سال کی عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور 63 سال حضرت صدیق اکبر کی ہے اور 63 سال حضرت فاروق اعظم کی ہے اور 63 سال حضرت علی کی بھی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دولت ہے جو ان حضرات کو عطا فرمائی گئی. تو غرضے کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے بیچ میں, اور فرمایا بہت کم ہوں گے جو اس مقدار سے آگے بڑھیں گے, 80 85 90 100, ایسے لوگ کم ہوں, اور یہ حقیقت ہے. سوال یہ ہے پہلے نبیوں کی امتیں تو لمبی لمبی, اور اللہ کے محبوب کی یہ امت ہے اس کی عمر اللہ نے کم رکھی ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, اے محبوب کی امت تم دل تھوڑا نہ کرنا, تمہاری عمریں ضرور کم ہیں مگر ہم نے تمہاری مدد کی ہے, اور ایسی مدد کی ہے کہ اس تھوڑی عمر میں تمہیں وہ ثواب ملے گا جو لمبی لمبی عمر میں کمائی کرنے والوں کو نہیں ملے گا. کیسے مدد کی ہے, دو چیزوں سے, ایک زمان ایک مکان. زمان کا مطلب ٹائم وقت, اور مکان کا مطلب جس میں رہتے ہیں نا ہم لوگ. مکان کے معنی جگہ, کوئی بھی جگہ ہو عربی میں اسے مکان کہتے ہیں,
ज़मान वक्त टाइम कोई भी ज़माना हो, गुज़रा हुआ मौजूदा, और मकान, मकान माने कोई भी जगह हो। दो चीज़ों से मदद की है, उम्मत की उम्रें कम हैं मगर दो चीज़ों से मदद की, ज़मान और मकान से। कुछ ऐसे मकामात मैंने रख दिए अपने महबूब की उम्मत के लिए कि वहाँ जाने के बाद इसकी नेकियाँ बढ़ जाएं। अगर ये घर पे नमाज पढ़ेंगे तो एक नमाज का सवाब कितना, एक नमाज के बराबर। और मस्जिद में जब आ जाएंगे, जगह बदली नहीं बदली, तो सवाब घट जाएगा ना, कितना बढ़ेगा, 27 दर्जे बढ़ जाए, एक नमाज और सवाब 27 नमाज हो। कहा अगर ये जामे मस्जिद में जाके नमाज अदा करेगा वही, तो इसका सवाब और कितना बढ़ेगा, 500। एक नमाज पढ़ी और सवाब कितना, 500। कहा अगर और हम इसे तौफीक देंगे और ये बैतुल मुकद्दस मस्जिद अक्सा पहुंच जाएगा, वहाँ अगर ये नमाज अदा करेगा, एक नमाज पढ़ेगा मगर इसको सवाब मिलेगा 1000 नमाजों का, कितना, 1000 नमाजों का। देख रहे हैं आप, वो 1000 साल में पढ़ते, यहाँ एक ही उम्र है, एक ही नमाज पढ़ ली तो 1000 साल के बराबर। और जब हम इसे तौफीक देंगे और हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक शहर मदीने तय्यबा में पहुँचेगा और आपकी मुकद्दस मस्जिद नबवी में जब यह नमाज पढ़ेगा, तो एक पढ़ेगा मगर एक नमाज पर सवाब 50,000 नमाजों के बराबर देगा। सोचिए आप, हाजी लोग वहाँ जाके 40 नमाजें पढ़ लें, और क्या कहने उन लोगों के जो हर वक्त वहाँ नमाज पढ़ लें। कैसे खुशकिस्मत है लोग, हर नमाज उनकी 50,000 नमाजों के बराबर। हमसे अच्छे हैं मदीने के कबूतर है हुजूर, रात दिन रहते हैं जो गुम्बद खजरा के करीब, क्या कहने। और अल्लाह फरमाता है कि अगर हम तुम्हें भेज लेंगे, बुला लेंगे अपनी मस्जिद में, मस्जिद हराम काबतुल्लाह बैतुल्लाह में, तो एक नमाज तुम पढ़ोगे और सवाब कितना मिलेगा, 1,00,000 नमाजों के बराबर। देखा आपने, ये अल्लाह ने इस उम्मत की मदद की, कैसे, जगह के ज़रिए से। जगहें बदलती जाएंगी, सवाब बढ़ता चला जाएगा। एक नमाज का सवाब 1,00,000 नमाजों के बराबर। और अगर हरम में हमने एक कुरान पढ़ा, एक कुरान अगर हमने पढ़ा तो 1,00,000 कुरान के बराबर। अगर हमने वहाँ सदका किया, 1 रुपया 1 दिरहम, तो 1 दिरहम के बराबर नहीं है, वो कितना है, 1,00,000 के बराबर। हर नेकी का सवाब 1,00,000 के बराबर। ये अल्लाह की मदद है या नहीं, बताइए, इस उम्मत के साथ खुसूसी नवाजिश और करम है या नहीं है। और अल्लाह ताला ने इसकी मदद फरमाई ज़मान के ज़रिए से, ज़मान का मतलब वक्त के ज़रिए से। कहाँ सब जाएंगे बेचारे मक्के, और कहाँ सब जाएंगे मस्जिद अक्सा, और कहाँ सबको हरम शरीफ में हाज़िरी नसीब होगी। अल्लाह ने कहा तुम अपने घर ही पे रहोगे मगर हम तुम्हारे सवाब में इजाफे के लिए वक्त को हम तुम्हारा मददगार बना देंगे, यानी शबे कद्र आएगी और तुम कहाँ होगे, कहाँ, अपने घर पे, अपने शहर में। एक रात में तुम इबादत करोगे और सवाब कितना मिलेगा, 1,000 महीनों से ज़्यादा सवाब तुम्हें मिलेंगे। शबे बारात में अगर तुम इबादत करोगे तो तुम्हारी इबादत का सवाब बढ़ जाएगा। और हाँ हाँ, हम तुम्हें आशरे का दिन देंगे, मुहर्रम का अगर रोज़ा रखोगे तो तुम्हारा सवाब बढ़ेगा। और हम तुम्हें आशरे ज़िलहिज्जा अता करेंगे, आशरे रमज़ान अता करेंगे, आशरे ज़िलहिज्जा अता करेंगे। इस वक्त जो अल्लाह ने हमें दौलत दी है वो कौन सी है, आशरे ज़िलहिज्जा। आशरा का माने 10, और ज़िलहिज्जा हज वाले महीने के 10 दिन। कौन से वाले, रमज़ान के जो आखिर वाले 10 दिन हैं वो अफजल हैं, और ज़िलहिज्जा के जो पहले 10 दिन हैं ये अफजल हैं। कितने अफजल हैं ये,
अल्लाह ने कुरान में फरमा वल फजर व लयालिन अशर, कसम है फजर की और कसम है दस रातों की। इन दस रातों से मुराद ज़िलहिज्जा की यही दस रातें हैं। दिन भी अफजल हैं और रातें भी अफजल। कितने अफजल हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर दिन का रोज़ा ज़िलहिज्जा का चांद निकलने के बाद 9 तारीख तक, 10 तारीख का रोज़ा जायज़ नहीं। पूरे साल में 5 दिन ऐसे हैं जिनमें रोज़ा रखना हराम। कई दिन? 2 तो ईद के दिन हैं, और ईद के दिन दावत होती है। किसके वहाँ? अल्लाह के वहाँ। अल्लाह की तरफ से दावत है और हम कहें हम तो रोज़ा रखेंगे, तो अल्लाह को ये चीज़ नापसंद। ईद और बकरीद, और 5 दिन कौन? 3 दिन वो जिनमें तकबीर तशरीक कही जाती है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, 5 दिन रोज़ा रखने की इजाज़त। इसके अलावा पूरे साल आदमी नफली रोज़ा रख सकता है जब चाहे रखे। तो फरमा अशरे, ये जो अशरे ज़िलहिज्जा है इसकी पहली तारीख से लेकर के 9 तारीख तक हर दिन में रोज़ा रखने का सवाब कितना है पता है? रखे का 1 रोज़ा और मिलेगा 1 साल रोज़ा रखने का सवाब। कितना? 1 साल। 1 साल में कितने दिन होते हैं आप बताइए? 1 रोज़ा रख रहे हैं और सवाब कितना मिल रहा है, इसको क्या कहा जाए? दुनिया में लोग ऑफर देते हैं, 1 के साथ 1 फ्री है ना, 1 के साथ 2 एक्स्ट्रा मिलेंगे आपको, मगर ये अल्लाह का ऑफर है, 1 रोज़ा रखोगे और 360 रोज़ों का सवाब। और फरमाया कि ये 9 रोज़े अगर रख लिए तो 9 साल। बोलो, रोज़े 9 हैं और सवाब कितने साल का? 9 साल तक मुसलसल रोज़ा रखने का सवाब। और फरमाया 9 तारीख का ख़ास तौर से रोज़ा, इन 9 रोज़ों में सबसे अफजल रोज़ा है। अगर पूरे 9 न रख पाओ लगातार तो 9 तारीख ही का रख लो, ये ना छोड़ो, रख लो नहीं ये ना छोड़ो, इसलिए कि इस रोज़े की फजीलत कितनी है। फरमाए 1 साल के अगले गुना और 1 साल के पिछले गुना इस रोज़े की बरकत से अल्लाह माफ़। 1 साल के अगले 1 साल के पिछले, और गुनाह तो हम लोगों के बहुत कम है ना, है ना, बहुत थोड़े ना, उम्र कम है और गुनाह ज़्यादा हैं। ये बोझ हल्का करने का ज़रिया है, और अल्लाह ने मौके तो बहुत दिए, न मालूम कितने मरतबा नौज़िल्हिज्जा आई और गुज़र गई और हम लोगों ने उसकी कदर नहीं की। और फिर आएगी नौज़िल्हिज्जा इसके बाद अगले साल भी, मगर कोई गारंटी और ज़मानत नहीं है कि हमें वो नसीब हो। इसलिए ये जो ज़िलहिज्जा की 9 तारीख आने वाली है, इरादा कीजिए इसमें गफलत नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। क्या इरादा है भाई? फ़र्ज नहीं है, ये वाजिब नहीं है, है मुस्तहब, मगर मौका है। और फिर पता नहीं ये मौका मिले ना मिले, इसलिए अल्लाह से तौफीक मांगना चाहिए और ये रोज़ा रखना चाहिए। अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए और आसान फरमाए। फिर फरमा खाली दिन ही मुबारक नहीं है, रातें भी बड़ी मुबारक। फरमा हर रात में इबादत करने का सवाब इतना है जैसे शब कदर की रात में इबादत करने का सवाब। 1 शब कदर थी, यहाँ कितनी शब कदर मिली है? आगे बढ़ो, कितनी मिली? 9। अल्लाह इसकी कदर करने की तौफीक अता फरमाए। और क्या फरमाए? ये दिन जो हैं इनमें क्या करना है? अल्लाह ताला की किबरियाई, वली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, अल्लाह की किबरियाई बयान करो,
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، جتنا موقع ملے، جب موقع ملے، جب تجھے ملے موقع، اے سبا مدینے میں نعت سرور عالم گنگنا مدینے میں، جب موقع ملے پڑھو۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ بازار جاتے تھے اور بازار میں کہتے تھے سبحان اللہ والحمد للہ، تو سارے بازار کے لوگ کہنے لگتے تھے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ کبریائی بیان کرنے کے دن۔ اس کے علاوہ خاص طور سے 9 تاریخ کو روزہ بھی ہے، اور 9 تاریخ کو تکبیر تشریق بھی شروع ہوگی، اور 9 تاریخ ہے کب؟ بقرعید ہے بدھ کے دن، اور بدھ سے پہلے جو دن ہے وہ 9 ذی الحجہ ہے۔ کون سا دن ہے وہ؟ منگل۔ منگل کا روزہ 9 ذی الحجہ کا، اور منگل ہی کے دن فجر کی نماز سے لے کر کے اور 13 تاریخ کی عصر تک ایک مرتبہ تکبیر تشریق کہنا واجب ہے۔ مرد پر، عورت پر، نوجوان پر، بزرگ پر، جو آدمی جماعت سے نماز پڑھے، جو آدمی امام کے ساتھ پڑھے، جو آدمی الگ نماز پڑھے، سب کے اوپر۔ عورتیں آہستہ سے پڑھیں اور مرد لوگ بلند آواز سے، بلند آواز سے۔ اگر بھول جائے تو دوسرا ان کو یاد دلائے، یہ واجب ہے۔ اسی طریقے سے اور اللہ تعالیٰ نے کیا مدد فرمائی کہ ان مبارک دنوں میں جو 10 تاریخ ہے اس کی بھی قسم کھائی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت پسندیدہ عمل اس امت کے لیے رکھا ہے، اور وہ عمل کیا ہے؟ قربانی۔ کیا ہے وہ؟ قربانی۔ اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں اس سے زیادہ کوئی عمل پسند ہی نہیں۔ ایک صحابی نے پوچھا ولل جہاد یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول جہاد بھی نہیں پسند ہے؟ آپ نے فرمایا ولل جہاد، ہاں اگر مجاہد آدمی گیا اور اللہ کے راستے میں اس نے جان دے دی تب تو اس کا ثواب زیادہ ہوگا، ورنہ زیادہ ثواب کس کا ہے ان دنوں میں؟ بولو، قربانی کا ہے۔ اور قربانی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کے نبی نے کیا فرما؟ ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی، اور خون گرتے ہی اللہ کے وہاں قبول ہو جاتا ہے۔ اور عجیب بات ہے، زکوٰۃ تو اللہ نے رکھی کاہے کے لیے؟ بولو، غریبوں کی مدد کے لیے۔ قربانی نہیں رکھی ہے غریبوں کے لیے، مدد کے لیے۔ مطلب زکوٰۃ اگر آپ نے نکالی اور نکالنے کے بعد 1 روپیہ خود اپنے لیے استعمال کیا تو کیا ہے؟ کیا ہے؟ ناجائز ہے۔ اور اپنے علاوہ کسی اپنے جیسے آدمی جو صاحب حیثیت ہے، جو زکوٰۃ کا مستحق نہیں، اگر اس کے اوپر خرچ کیا جب بھی جائز نہیں ہے۔ یہ مسلمان مالداروں سے لی جائے گی اور مسلمان غریبوں ہی کو دی جائے گی۔ مگر قربانی اس لیے نہیں ہے، مطلب قربانی میں مقصد کیا ہے؟ اراقۃ الدم۔ اراقۃ الدم کا مطلب خون بہانا، اللہ کی رضا کے لیے جانور کا خون، یہی اللہ کو پسند ہے۔ لہذا یہ نہ کہنا اتنا خون، اتنے لاکھوں روپیے، کروڑوں روپیوں کا خون جو ہے نالیوں میں بہا دیا گیا، اس سے اچھا غریبوں کی شادیاں کر دی جاتی ہے نا، یہ نہ کہنا۔ اور یہ غریبوں کی شادیاں وادیاں یاد اسی وقت آتی لوگوں کو، ہے نا، جو مہنگے مہنگے موبائل خریدتے ہیں جس میں 2-3 بکرے آ جائیں تو ان کو غریبوں کی شادیاں یاد نہیں آتی۔ سادے موبائل سے کام چل سکتا ہے، اتنا غریب کی شادی میں دے دیا جائے؟ جب بھی یہ خیال آئے گا تو کب آئے گا؟ بقرعید کے موقع پر آئے گا۔ یہ کیا ہے؟ سوچیے آپ، بیجا اسراف ہو رہا ہے اور اسی میں سے کٹوتی کر دی جائے۔ یہ بتا دیا اللہ کو پسند کیا ہے۔ اتنا روپیہ اگر تم کسی غریب کو دے دو گے، کتنا؟ بولو کتنا؟
अरे जितने की कुर्बानी होती है, इतना रुपया दे दो, इतना नहीं इससे कई गुना रुपया अगर तुम सदका कर दो फिर भी वो सवाब नहीं मिलेगा जो तुम्हें कुर्बानी का खून बहाने पर मिलेगा। अल्लाह चाहता यही है, लोगों ने समझा नहीं इसको। इसी का नाम कुर्बानी है, इसी का नाम इस्लाम है, ये बात समझ में नहीं आती। तुम क्या हो, तुम्हारी समझ क्या, अल्लाह के हुक्म के आगे सर झुका देना, इसी का नाम इस्लाम है। बकरा ज़्यादा कीमती होता है या आदमी ज़्यादा कीमती होता है? आदमी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने क्या कहा था, बकरा ज़बह करो, क्या कहा था? अरे क्या कहा था, अपने अकलौते बेटे को ज़बह करो। तमन्नाओं का मरकज बुढ़ापे की लाठी, हजरत इस्माइल। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा अल्लाह ताला से, ऐ अल्लाह इतनी मेहनत और मन्नतों से आपसे मांगा, इसमें क्या हिकमत है, लड़के को ज़बह कर दे। पूछा, इससे अच्छा है कि हम कुछ और कुर्बान कर दें आपके रास्ते, पूछा इब्राहीम अलैहिस्सलाम। और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने पूछा पलट करके, कुरान कहता फलम्मा असलमा वतल्लहू लिलजबीन, जब बाप और बेटे दोनों मुसलमान हो गए, इस्लाम ले आए, इस्लाम ले आने का मतलब अल्लाह के हुक्म के आगे उन्होंने सर झुका दिया, वो ज़बह करने के लिए तैयार और वो ज़बह होने के लिए तैयार, ये है इस्लाम। अल्लाह ताला हम सबको दीन की समझ अता फरमाए। और यही नहीं फरमाया, फ़तीबू बिया नफ़, फरमाया अपने दिलों की खुशी के साथ कुर्बानी करो, बोझ समझ के नहीं। कैसे नहीं करेंगे तो लोग क्या कहें। अल्लाह ताला ने ये वाजिब इसीलिए रखा ताकि नेकियां ज़्यादा ज़्यादा दामन में जमा हो जाए। तो अल्लाह तो नवाजना चाहता है मगर बंदा क्या करना चाहता है, उससे बचना चाहता है। और तरह तरह के सवाल करता है, कहता है मौलाना साहब ये बताइए, हमने सुना है जिसके ऊपर कर्ज़ा हो उसकी कुर्बानी जायज़ ही नहीं। हमने तो ये सुना है जिस पे कर्ज़ा हो उसके लिए कुर्बानी जायज़ ही नहीं, इसलिए हम कुर्बानी नहीं करेंगे। और ये मसला कभी नहीं पूछा कि हमारे ऊपर कर्ज़ा है बताइए, हम बिरयानी खा सकते नहीं खा सकते, बालाई खाना हमारे लिए कैसा है, बकरीद आ रही है नए कपड़े पहनना कैसा है, कर्ज़ा है मेरे ऊपर जायज़ है नहीं जायज़ है, ये सारा नज़ला कुर्बानी ही पे गिरता है। क्यों हम बचना चाहते हैं? अल्लाह के बंदो, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वाजिब तो नहीं है आदमी के ऊपर उसके ऊपर कर्ज़ा अर्ज़ा हो, लेकिन फिर भी क्या करना चाहिए, फिर ये मौका, बोलो फिर ये मौका दोबारा मिलेगा नहीं। लिहाजा क्या करो, कुर्बानी का अमल कर डालो फिर मौका मिलेगा। इंसान का मेयार एक दुनिया और एक दीन। दुनिया के मामले में हर आदमी की अकल बड़ी तेज़ है और दीन के मामले में बहुत कुंद है। कुंद जानते हैं, छुरी जैसे कुंद होती, डुठल, कुछ कटते ही नहीं। दीन के मामले में दिमाग नहीं चल रहा है, दुनिया के मामले बहुत चल रहा है। पता चला एक बहुत अच्छी जगह के ऊपर एक प्लाट पड़ा हुआ और माकूल कीमत के ऊपर बिक रहा है। एक दुकान है मेन मार्केट में और बड़ी मौके की है और वो मिल रही है और ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं है और माकूल कीमत है उसकी, मगर हमारे पास इतना पैसा नहीं। तो ऐसे मौके पर हर आदमी क्या करता है ये बताओ ज़रा सा, क्या करता है? कहते जाने दो, जब नहीं है हम तो क्या करेंगे, ऐसा करता है, क्या करता है ये बताओ, कि फिर ये मिलेगी नहीं, बड़ी मौके की है इसको हाथ से जाने नहीं देंगे। और क्या करता है फौरन, क्या करता है भाई, अरे क्या करता है,
पास नहीं है तो क्या हुआ, जो कुछ है इसको बेच दो, जेवर एवर सब हटा दो, और उसके अलावा फिर भी नहीं पूरा होता है, उधार ले लो, फिर ये नहीं मिलेगी हाथ से गई, बड़ी मौके की है ये, पछताना पड़ेगा। कर्ज ले लेता है तंगी सह करके और कर्जा, और जो है खुश्क रोटी खा करके कर्जा अदा कर देंगे, मगर फिर ये नहीं मिलेगी। अरे यही करते ही नहीं करते। अच्छा ये काम कौन करता है, जितने पढ़े लिखे प्रोफेसर हैं वही लोग ये काम करते है ना, बोलो, पढ़े लिखे गैर पढ़े लिखे शहरी देहाती जवान बूढ़े सबकी अकल बड़ी तेज, इस मामले में इसको नहीं जाने देंगे। और दीन के मामले में अकल कहाँ गई, हमारे ऊपर कर्जा है, तो कर्जा जब हो तो फिर कुर्बानी तो ठीक होती नहीं, ये सोचा कैसे आपने। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ तो आपकी ज़िरह एक यहूदी के वहाँ गिरवी रखी हुई थी, और गिरवी कब रखा जाता है, जब कर्ज़ा लिया जाता है तो जिसके वहाँ कर्ज़ा लिया है उसको इत्मीनान दिलाने के लिए बतौर ज़मानत के कोई चीज़ रख दी जाती है, उसको कहते हैं रहन गिरवी। आपकी ज़िरह रखी थी यहूदी के वहाँ, आपने कर्ज लिया था, इसके बावजूद जब आपका इंतकाल हुआ तो उस दिन आपके घर में चिराग जलाने के लिए चिराग में तेल नहीं था, पड़ोस से उधार मांगा गया था। लेकिन 10 साल आप रहे मदीने तय्यबा में, और 10 सालों में बताइए एक साल ऐसा बताइए जिसमें अल्लाह के नबी ने कुर्बानी, बोलो न की, हर साल कुर्बानी। इस मौके पर YouTube वगैरह के ऊपर भी बहुत सारे बयानात आते रहते हैं, और जिससे बजाए रहनुमाई मिलने के लोग कंफ्यूज होते हैं, उनको मिसगाइड कर दिया जाता है कुरान हदीस के नाम पर। चुनाचे लोग भी क्या कहते हैं, अब किसी ना आलिम की ज़रूरत है ना किसी मुफ्ती की ज़रूरत है ना, नेट काफ़ी है, अच्छे अच्छे नाम भी उसके ऊपर आते हैं, मसले भी उस पर आते हैं, तकरीरें भी उस पर आती, क्या ज़रूरत है। मगर वो अंधेरे ही भले थे जो कदम राह पे थे, रोशनी लाई है मंजिल पे बहुत दूर हमें, उस पे लोगों को सही रास्ते से हटाने की भी बड़ी तरकीबें की गई हैं, और जितने गुमराह फिरके हैं वो सब के सब लोगों को जब गुमराह करते हैं तो क्या बताते हैं, क्या बताते हैं, बाइबल में ये लिखा है ये बताते हैं, रामायण में ये लिखा है ये बताते, क्या कहते हैं, सब कुरान और हदीस का नाम लेते, सब कुरान और हदीस का नाम लेते। मगर आप हर डॉक्टर से इलाज तो कराते नहीं, जिस पे इत्मीनान होता उसी से कराते हैं ना, मगर तकरीर आप सबकी सुन लेते हैं और समझ में भी आपके आ जाती। एक साहब कहते हैं कि साहब पूरे घर की तरफ से एक कुर्बानी काफ़ी है, और दलील में क्या पेश करते हैं, कहते हैं हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु जो सहाबी रसूल हैं वो पूरे घर की तरफ से एक ही करते थे, वो सहाबी होके एक ही करते थे। और यहाँ देखिए साहब 10-10 और 4-4 और 5-5 लोग कर रहे हैं, मालूम ये हुआ पूरे घर की तरफ से एक ही काफ़ी, देखा आपने। और ये बोल कौन रहा है, गैर मुकल्लिद यानी अहले हदीस। अहले हदीस कौन लोग, जो अपने आप को कहते हैं सहाबा ने जो कुछ किया हमें उससे मतलब नहीं है, हम तो वो देखेंगे जो अल्लाह के नबी ने किया है ना। मगर यहाँ क्या बता रहे हैं, किसका अमल पेश कर रहे हैं, अल्लाह के नबी का नहीं पेश कर रहे हैं, किसका अमल पेश कर रहे हैं, हज़रत अबू अय्यूब अंसारी का नाम ले रहे हैं। पहले 8 रकात तरावी हम पढ़ेंगे, 20 रकात नहीं पढ़ेंगे, क्यों, अल्लाह के नबी ने 8 पढ़ी, सहाबा ने पढ़ी थी, 20 हम थोड़ी ना पढ़ेंगे। यहाँ क्या मामला है, अल्लाह के नबी का अमल नहीं पेश कर रहे, किसका अमल पेश कर रहे हैं, सहाबी का अमल पेश कर रहे हैं। जबकि अल्लाह के नबी का अमल क्या था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल कुर्बानी करते थे, और एक नहीं करते थे, कै करते थे, बोलो ना,
दो करते थे आप, तो ये हदीस सुनाते हुजूर दो करते थे, ये क्यों नहीं सुना रहे हो? और दो करते थे, इससे यह भी मसला मालूम हुआ, एक मसला भी पता चला, एक कुर्बानी आप करते थे और फरमाते थे ये ए अल्लाह मेरी तरफ से कबूल फरमा, और दूसरी कुर्बानी पूरी उम्मत की तरफ। इससे क्या मालूम हुआ कि दो क्यों करते थे आप, एक ही में सबको शरीक कर लेते? नहीं, जिस आदमी पर कुर्बानी वाजिब है उसको तो कुर्बानी करना ही है, और कुर्बानी वाजिब किस पर है? 52.5 तोला चांदी इतने की आती है, अगर इतना पैसा आदमी के पास है पूरे साल नहीं रहा, इन 3 दिनों में ग़ुरूब आफ्ताब से पहले पहले तीसरे दिन भी अगर आ गया तो कुर्बानी, और गैर ज़रूरी सामान जो उसके घर पे है अगर उसको कैलकुलेट कर लिया जाए और इतने का हो जाए, इतने की 52.5 तोला चांदी आती, उस पर भी कुर्बानी वाजिब है। डबल डबल मोबाइल, डबल डबल घड़ियाँ, डबल डबल गाड़ियाँ, और वो तांबे और पीतल के बर्तन जो इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं ये सब उसमें जोड़ लिए जाएंगे। शौहर अगर मालिक है इसका, शौहर पर कुर्बानी, और बीवी जेवरात की मालिक है, बीवी पर अलग कुर्बानी, और बेटे सब के सब मालिक हैं और मालिक हैं हर बेटे पर अलग कुर्बानी, और जो बहुएं हैं वो भी इतने की मालिक हैं उनकी अलग कुर्बानी, जैसे हर एक की नमाज अलग अलग होती है ऐसे कुर्बानी भी जिसके ऊपर जो आदमी साहिब निसाब है उस पर अलग अलग कुर्बानी। अब लोग पूछते हैं कि हम पहली मर्तबा मौलाना कुर्बानी कर रहे हैं, बताइए किसके नाम से करें? सोच रहे हैं अब्बा के नाम से कर दें, फिर सोचते हैं हुजूर के नाम से करें, ये पहली वाली कर रहे हैं हम। इससे क्या पता चला? अगर कुर्बानी आप पर वाजिब है तो अपनी तरफ से तो कुर्बानी करना ही है आपको, चाहे पहले दिन करें चाहे तीसरे दिन करें। अल्लाह ने मज़ीद तौफीक दी है तो अपनी भी कुर्बानी करें और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से करें, सहाबा की तरफ से करें, मरहूमीन की तरफ से करें। हज़रत फारूक आज़म तो अपने बच्चों की तरफ से भी कुर्बानी किया करते थे, कुर्बानी करें फिर उसमें चाहे पहले अपनी करें चाहे पहले नफली कुर्बानी करें। हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए कई कुर्बानी करते थे, दो अपनी तरफ से की और उसके बाद दूसरी जो कुर्बानी आपने की है उस कुर्बानी में पूरी उम्मत को शरीक कर लिया। इससे क्या मसला मालूम हुआ? अपनी वाजिब कुर्बानी के अलावा एक कुर्बानी और कीजिए आप, वो कौन सी होगी? नफिल। जब वाजिब अदा हो जाए तो दूसरा जो होगा वो क्या होगा? नफल कहलाएगा। आप अगर जोहर की नमाज घर पे पढ़ के आए और मस्जिद में देखा जमात हो रही जोहर की, आप फिर नियत बांध के शामिल हो गए, तो आपकी नमाज पहले वाली फ़र्ज अदा होगी या दूसरी वाली फ़र्ज होगी? बोलो, पहली वाली। जो घर पे आपने पढ़ी, क्या करते हो बार बार आते हो जाते हो, किनारे बैठ दो, तो पहली वाली जो आपने पढ़ी है वो फ़र्ज अदा हो चुके थे, अब जो आप पढ़ रहे हैं ये नफिल है। तो वाजिब जो कुर्बानी आपने कर ली एक ही वाजिब है, अब आप 60 कुर्बानियाँ अगर करेंगे तो क्या होगा? वाजिब जो एक अदा हो चुकी बाकी सब नफली। तो एक कुर्बानी कर ली वाजिब, एक कुर्बानी क्या है? नफली कर ली। और नफली कुर्बानी में के सवाब में बहुत से लोगों को शरीक किया जा सकता है। अल्लाह के नबी ने पूरी उम्मत को शरीक किया है तो हम लोग भी क्या कर सकते हैं? मरहूमीन को, बुज़ुर्गों को, सबको शरीक कर सकते हैं, ये अमल है। तो बाहर सूरत इसको समझने की ज़रूरत है और मसाइल को सीखने की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए। और इसी के साथ साथ ज़रूरी नहीं कि बकरी हो, बड़े जानवर में हिस्सा ले लिया जाए, मगर हिस्से में भी ये शर्त होना चाहिए क्या कि जिनके अकीदे सही वही शरीक हों। अगर एक आदमी भी उसमें बदअकीदा होगा तो किसी का भी कुर्बानी कबूल नहीं होगी। तो बाहर सूरत ये बात तो ज़िमनी तौर पर आ गई, चूँकि ये ज़माना कुर्बानी का है और ज़िलहिज्जा का मुबारक महीना है और आशरा ज़िलहिज्जा है,
मैं अर्ज ये कर रहा था कि अल्लाह ताला ने इस उम्मत की बड़ी मदद फरमाई है और अल्लाह ताला को ये उम्मत बड़ी महबूब है, इसलिए कि महबूब की उम्मत है और जितने हर ईमान वाले से अल्लाह को मोहब्बत है और जितना ज़्यादा ज़बरदस्त ईमान था उतनी ज़्यादा अल्लाह को मोहब्बत थी। सहाबा से अल्लाह को बड़ी मोहब्बत, ज़ख्मी हुए, गलती भी उनसे हो गई, कसूर उनसे हो गया, उसके बाद अल्लाह ने उनको माफ़ भी कर दिया और माफ़ करने के बाद जो सदमा था, जो गम था, अल्लाह ने उसको दूर करने के लिए एक इनाम दिया। क्या इनाम दिया? नींद। हज़रत अबू तलहा अंसारी फरमाते हैं कि मैं खड़ा हुआ था मैदान उहद में और कई मरतबा ऐसा हुआ कि हाथ से मेरे तलवार छूट गई, फिर उठाई फिर छूट गई, फिर उठाई फिर छूट गई। कहा मैंने देखा सहाबा ढाल के नीचे ऊँग रहे, अल्लाह की तरफ से ये था। अल्लाह ताला फरमाता है सुम्मा अंजला, फिर अल्लाह तबारक व ताला ने भेज दिया, नाजिल फरमाया तुम्हारे ऊपर मिम्बादिल गम्मी, गम पहुँचने के बाद अमाना, चैन और सुकून, राहत की चीज़। वो क्या थी? नुआसा, यानी ऊँग अल्लाह ताला ने तारीफ़ फरमा दी। लेकिन ऊँग सबको नहीं आई, इसलिए कि इनाम सबको नहीं मिलता। वहाँ मुनाफिक भी थे और मुखलिस सहाबा भी थे। ये ऊँग, ये इनाम उन्हीं को मिला जो सहाबा थे, मुखलिस थे। जो मुनाफिक थे वो उससे महरूम है। अल्लाह क्या फरमाता है? यक्षा ताइफतम मिनकुम, वो गालिब आ गई ऊँग तुम में से एक जमात पर, और वो जमात किसकी थी? सहाबा की। व ताइफतुन कद अहम्मतहुम अनफुसुहुम यज़ुन्नून बिल्लाहि गैरल हक़्क़ि ज़न्नल जाहिलिया, और एक जमात को फ़िक्र थी अपनी जानों की। एक जमात ऐसी भी थी उसको फ़िक्र किसकी थी? ना अल्लाह के नबी की फ़िक्र थी, ना दीन की फ़िक्र थी, ना सहाबा की फ़िक्र थी। किसकी फ़िक्र थी? अपनी जानों। लगता है अब की जो है बचेंगे नहीं, यही सोच रहे थे, लगता है अब की बचेंगे नहीं, पूरे फंस गए। अल्लाह फरमा रहे यज़ुन्नून बिल्लाहि गैरल हक़्क़ि ज़न्नल जाहिलिया, वो गुमान कर रहे थे अल्लाह के बारे में गैर वाकई गुमान, ऐसा गुमान जो सच्चा नहीं बल्कि बातिल गुमान था। यानी अल्लाह के नबी ने वादा किया था अल्लाह की मदद आएगी, ये वादा यूं ही था। लगता है अब की मुसलमान मिट जाएंगे, इस्लाम ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह फरमाता है ज़न्नल जाहिलिया, हिमाकत वाला गुमान वो कर रहे थे। क्या कह रहे थे पता है? यकूलून हल लना मिनल अम्र मिन शई, क्या हमारे लिए भी कुछ इख्तियार है? क्या हमारा भी कुछ इख्तियार है? मतलब वो अपनी ज़बान से क्या कह रहे थे कि मतलब ये 70 सहाबा शहीद हुए, ज़ख्मी भी हो गए और ये सब जो हुआ, हमारा इख्तियार तो चलता नहीं। इख्तियार किसका चलता है? किसका चलता है? अल्लाह का चलता है। ये बात बज़ाहिर कौन कहेगा? गैर ईमान वाला या ईमान वाला? ईमान वाला कहेगा ना। और ये कहता कह कौन रहा था? मुनाफिक। लेकिन अल्लाह फरमाता बज़ाहिर ये कह रहे थे मगर उनके दिल में कुछ और बात थी। इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक मतलब तो ये हो सकता है इख्तियार हमारा नहीं चलता, अकेले अल्लाह का चलता है। एक मतलब क्या है? मियाँ हमने भी राय दी थी मदीने में रह करके लड़ो, है ना, मगर हमारी राय बोलो मानी नहीं गई। हमारा इख्तियार ही कहाँ चलता है? अगर हमारी बात मानी गई होती तो आज ये मुसीबत न देखना पड़ती। यानी ऐसा लफ्ज़ बोलते हैं कि जिसके ज़रिए से आदमी के दो मतलब निकलते हैं, एक अच्छा और एक ख़राब। मगर आम आदमी समझता है उसका अच्छा मतलब लेता है, मगर उनकी मुराद वो नहीं है, वो बुरी नीयत से ये बात कहते हैं। अल्लाह कुरान में फरमा रहा, सुनिए, अल्लाह फरमाता है, कहते हैं हल लना मिनल अम्र मिन शय, क्या हमारा भी कुछ इख्तियार है? अल्लाह जवाब दे रहा है, इनसे कह दो इन्नल अम्रा कुल्लुहू लिल्लाह, इन्नल अम्रा कुल्लुहू लिल्लाह, इख्तियार तो सारा का सारा अल्लाह का है। इख्तियार किसका चलता है? जो अल्लाह ने तकदीर में लिखा है, जितनी तकलीफ़ लिखी है वो तकलीफ़ पहुँच कर रहेगी। जो अल्लाह ने मुकद्दर में कामयाबी लिखी वो कामयाबी मिल कर के रहेगी। अल्लाह ताला फरमाता है यकूल युखफून फ़ी अनफुसिहिम मा ला युबदून लक, ऐ पैगंबर ये ज़बान से तो ऐसा कलमा कह रहे हैं जो
जो ज़ाहिर आपसे कर रहे हैं इनके दिल में वो बात नहीं है। युखफून फ़ी अनफुसिहिम, ये छुपाते हैं अपने दिल में, माला युद्दून अलग, वो बात जो आपके सामने ज़ाहिर नहीं करते। आपके सामने तो क्या ज़ाहिर कर रहे हैं, इख्तियार हमारा कहाँ चलता है, इख्तियार तो अल्लाह का है, लेकिन इनके दिल में क्या है, और दिल का हाल अल्लाह ही जानता, अल्लाह ने बताया इनके दिल में क्या है, क्या दिल में है, अल्लाह कह रहा है। यकूलूना लौ काना लना मिनल अमरि शैउं मा कुतिलना हाउना, ये कहते हैं अगर हमारा इख्तियार कुछ चलता, यानी अगर हमारी बात मान ली गई होती, मा कुतिलना हाउना, हम यहाँ आज कत्ल ना होते, आज हमारे लोग मारे न जाते, आज 70 सहाबा शहीद न होते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी न होते, हमारी बात नहीं मानी गई, ये है कहने का मकसद। अल्लाह ताला फरमाता है इनसे जवाब दे दीजिए, जवाब में क्या कहिए, अगर तुम्हारी बात मान भी ली गई होती, जब भी होता वही जो अल्लाह ने मुकद्दर में लिख दिया था, जिनकी मौत अल्लाह ने मुकद्दर की थी यहाँ पर, वो अगर घर में होते हो यहाँ ना आते, फिर भी वक्त मुकर्ररा पर यही उनको आना पड़ता और जाम शहादत वो नोश करते, इसके बगैर कोई चारा नहीं था। सुनिए अल्लाह ताला क्या फरमाता है, उल, आप फरमा दीजिए, लव कुंतुम फी बुयूतिकुम, अगर तुम होते अपने घरों में, ना आते मैदान जंग में, लबरज़ल्लज़ीन कुतिब अलैहिमुल क़त्ल, तो यकीनन बाहर निकल कर के आते वो लोग जिनका कत्ल मुकद्दर हो चुका था, इला मज़ाजिहिम, अपने कत्ल होने की जगहों पर, जहां अल्लाह ने जिस वक्त लिखा है और जहां लिखी है और जिस हाल में लिखी है, वो तो पेश आकर के रहेगी। अगर घर में रहते, हदीस में आता है कि जब कहीं आदमी की मौत मुकद्दर होती और वो घर से बाहर ही नहीं निकलता, लेकिन अल्लाह ने मौत उसकी वहाँ लिखी है, तो कोई न कोई ऐसा काम निकल आता है, कोई ऐसी ज़रूरत पेश आती है कि इमरजेंसी में उसको वहाँ पर जाना पड़ता है, और जब वहाँ पहुँचता है तो क्या होता है, मलकुल मौत वहाँ मौजूद होते हैं और उसके बाद वो रूह कब्ज़ कर लेते हैं। हज़रत मलकुल मौत का किस्सा सुनाया तो था कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वहाँ वो देख रहे थे घूर घूर के एक आदमी को, और उसको बड़ी वहशत हुई, उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि मुझे बड़ी उलझन हो रही, मुझे पहुंचा दीजिए, तो हवा तो उनके ताबे थी, उन्होंने हुक्म दिया, हवा ने पहुंचा दिया, तो मलकुल मौत ने सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा मैं इसको इसलिए देख रहा तेज़ नज़रों से, अल्लाह का हुक्म है इस वक्त इसकी रूह फुला जगह निकालना है और ये यहाँ बैठा हुआ है, हुक्म में वहाँ जान निकालो और ये यहाँ बैठो, ये पहुँचेगा कैसे, जैसे वो वहाँ पहुँचा तो मलकुल मौत वहाँ पहुँच, तो निज़ाम इलाही है। 2013 में एक हादसा पेश आया था, खुद मेरे साथ एक सफ़र पे गए थे मुबारकपुर, और जो साहब जाते थे साथ में ड्राइवर, वो जाते रहते थे, तो उन्होंने कहा कि यहाँ से हम दूसरे रास्ते से आएंगे, जैसी मर्ज़ी। जब वहाँ तकरीर करके वापस होने लगे तो उन्होंने दूसरे रास्ते से आना चाहा, लोगों से पूछा, उन्होंने कहा कि वो रास्ता ठीक नहीं, जिधर से आप आए वही रास्ता ठीक। वापस हो रहे, रास्ते में चाय वाय पिलाई उनको, 10 मिनट के बाद जहाँ पर रेलवे क्रॉसिंग होती है वो बंद, और बातचीत भी कर रहे हैं, वहाँ पर इत्तेफाक से कोई गाड़ी भी नहीं, फुल स्पीड में गाड़ी चल रही है, और उसके बाद जब वहाँ पे पहुँचे और एकदम से उन्होंने ब्रेक लगाया और जो उसका बैरियर था लोहे का वो टूट गया और गाड़ी भी रेलवे ट्रैक के ऊपर आके बंद हुई। उसका बंद होना था कि उधर से ट्रेन की आवाज़ सुनाई दी, हॉर्न, कहाँ गए, गाड़ी छोड़ो बाहर निकलो, 10 सेकंड का वक्त, सब निकले, वो भी निकले, वो किधर से निकले, जो उनकी अपनी साइट थी उधर से ट्रेन आ रही थी,
उसने पीछे से जो धक्का मारा तो दूर गिरे, और बाद में जब जाकर के तलाश किया कि कहाँ है रात का वक्त, तो पता चला काफ़ी फासले के ऊपर जो है वो पड़े हुए, और उसके बाद देखा वो ख़त्म। तो अल्लाह ने यहाँ लिखा है रास्ता यहाँ से बदलना चाहते हैं, वहाँ पहुँच के बदलना चाहते हैं, क्रॉसिंग के ऊपर आते हैं वो बंद है, लेकिन अल्लाह ने मौत वहाँ लिखी हुई है, लिहाजा बैरियर भी टूट जाता है और वहाँ पे कोई गाड़ी भी नहीं होती है। ये क्या है, अल्लाह की तरफ से लिखा। अल्लाह ताला फरमाता है ये सब कहने की बातें, ऐसा कुछ नहीं। आप कह दिए अगर वो घरों में भी होते, जब भी वो लोग निकलते ज़रूर निकल करके आते जिनके लिए कत्ल मुकद्दर था अपनी कत्लगाहों के पास, और अल्लाह ताला फरमाता ये जो कुछ हुआ मुसलमानों इसको बुरा न समझो, इसमें भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये जो अल्लाह ने तुम्हें सज़ा नहीं दी है, ये इनायत है अल्लाह की, सहाबा पर अल्लाह का करम है, हमने तुम्हें सज़ा नहीं दी। ये जो मुकद्दर में वाकया था और इस तरह के हालात पेश आए, 70 सहाबा शहीद हुए, ज़ख्मी भी हुए, थकन भी हुई है, इसके अंदर जो हुआ है अल्लाह फरमाता इसमें हिकमतें, क्या हिकमतें थी। वली अब्तली अल्लाहुमा फी सुदूरिकुम, ऐसा हुआ जो कुछ भी हुआ ये इसलिए हुआ ताकि अल्लाह आजमा ले जो तुम्हारे दिलों में है। ईमान अल्लाह देखना चाहता है, मुखलिस ईमान वाले हैं या मुनाफिक, साफ जाहिर हो गया मुखलिस कौन थे और मुनाफिक कौन थे। अल्लाह ताला फरमाता है वली उमहिस माफ़ी कुलूबिकुम, और ताकि अल्लाह तबारक व ताला साफ कर दे जो तुम्हारे दिलों में है, तुम्हारे दिलों में कोई वसवसा ना पैदा होने पाए। वल्लाहु अलीमुम बिज़ाती सुदूर, और अल्लाह तबारक व ताला तो सीने की बातों से वाकिफ़ है। फिर अल्लाह ताला फरमाता है ये जो मैदान उहद में हुआ कि कुछ लोग खबर सुनने के बाद अल्लाह के नबी शहीद हो गए, मैदान से जो हट गए, ऐसा क्यों हुआ था। फरमाया इन्नल्लज़ीन तवल्लौ मिनकुम, बेशक जो लोग तुम में से पीठ फेर कर चल पड़े, यौमल तकल जमान, जब दो लश्कर आमने सामने हुए, एक ईमान वालों का लश्कर एक काफिरों का लश्कर, कुछ लोग मैदान से हट गए, ऐसा क्यों हुआ। इन नमस्तज़ल्लहुम शैतानु बिबादिमा कसबू, शैतान ने उनको लग़्ज़िश दे दी उन बाद गुनाहों की वजह से जो उनसे हो गए थे। क्या गुनाह हो गया था उनसे, वो पहाड़ से 50 तीरंदाज नीचे उतरे, नबी की मुखालिफत हुई, गुनाह हुआ ना, अगरचे उन्होंने गुनाह का इरादा मगर गुनाह तो हुआ। और जब किसी आदमी से कोई गुनाह होता है तो उसकी वजह से फिर दूसरा गुनाह हो जाता है, और जब आदमी नेक काम करता है तो उसकी बरकत ये होती, उसकी वजह से दूसरी नेकी की अल्लाह तौफीक अता फरमाता है। जैसे तस्बीह के दाने नहीं होते, एक दाना जब नीचे सरकता है दूसरा खट से आ जाता है। अल्लाह फरमाता है और इन नमस्तज़ल्लहुम शैतान, उनको शैतान ने लग़्ज़िश दे दी, बिबादिमा कसबू, उन बाज कामों की वजह से, आमाल की सबब से जो उन्होंने किए थे। फिर आगे अल्लाह क्या कह रहा, मगर उनके कदमों में लग़्ज़िश आई, वो मैदान से हट भी गए, वो पहाड़ से तीरंदाज नीचे उतर भी आए। अल्लाह फरमाता ये सब जो उन्होंने कसूर किया था, किसका कसूर किया था, किसका, किसके मुजरिम थे वो, अल्लाह के, अल्लाह का कसूर था। अल्लाह फरमा रहा है कुरान में दायमी अबदी किताब में हमेशा हमेश के लिए ऐलान कर रहा है क्या, वलकद अफल्लाहु अनहुम, अल्लाह ने उन सबको माफ़ कर दिया। जब अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया तो किसी पर, किसी को उन पर एतराज़ करने का बोलो हक नहीं है, और जो एतराज़ कर रहा है इसका मतलब वो अल्लाह के फैसले पर एतराज़ कर रहा है। अल्लाह फरमाया इन्नल्लाह गफूरुन हलीम, और अल्लाह ताला बख्शने वाला है और अल्लाह ताला बड़े हिल्म वाला है, फौरन सज़ा नहीं देता। अल्लाह फरमाता ए ईमान वालों, इस तरह की जो बातें की, अगर यहाँ रहते तो ना मारे जाते, कौन किसकी बातें थी, मुनाफिकों की थी ना, और इस तरह की बातें करना हकीकत में तकदीर के ख़िलाफ़ है। तकदीर का मतलब क्या, जो कुछ तकदीर में लिखा है वही होगा, लाख तदबीरें करें मगर होगा, तो मुसलमानों ये मुनाफिकीन की बातें, तुम लोग इस तरह की बातें कभी ना करना। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालों, ला तकूनू कल्लज़ीन कफरू, तुम उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने कुफ्र किया था, दिल में उनके कुफ्र था, बज़ाहिर वो इस्लाम का कलमा पढ़ते थे। वक़ालू लिख़्वानिहिम, और उन्होंने अपने भाइयों के बारे में कहा था, इज़ा ज़रबू फ़िल अर्ज़, जब वो ज़मीन में उन्होंने सफ़र किया, औकानू गुज़्ज़न, या वो गज़वे के लिए गए, क्या कहा उनके बारे में,
لو کانو اندنا ما ماتو اگر وہ ہمارے پاس رہتے تو مارے نہ جاتے اور ما قتلو اور قتل بھی نہیں ہوتے لیکن چونکہ وہ گئے ہماری بات نہیں مانی اس لیے مارے گئے اللہ فرماتا یہ جو باتیں کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں تاکہ یہ حسرت اور افسوس بن کر کے کانٹا ہمیشہ ان کے دماغ میں چبھتا رہے فرمایا اللہ تعالیٰ نے لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ تاکہ اللہ اس کو بنا دے حسرت ان کے دلوں میں ایک چیز دوسری چیز انہوں نے یہ ساری باتیں کیوں کی تھی اگر یہاں رہتے تو مارے نہ جاتے شہید نہ ہوتے تو جب ہم یہ کہیں گے تو مسلمان بھی اس سے متاثر ہوں گے بات صحیح ہے اگر یہیں رہتے نہ جاتے تو شہید نہ ہوتے مگر کسی مسلمان نے ان کی بات کی طرف دھیان ہی نہیں دیا جب دھیان نہیں دیا تو ان کو بڑی تکلیف ہوئی جب کوئی آدمی کسی کو چڑھانا چاہے اور وہ نہ چڑھے تو اس کو خوشی ہوتی ہے نا لڑانا چاہے اور وہ لوگ نہ لڑیں تو کیا ہوتا ہے اس کو خوشی ہوتی ہے نا افسوس ہوتا ہے اللہ فرماتا تاکہ یہ حسرت بنے ان کے دل میں واللہ یحیی و یمیت واقعہ یہ ہے اللہ ہی زندگی دیتا ہے چاہے آدمی میدان جہاد میں جائے اور چاہے وہ موت کے منہ کے اندر پہنچ جائے پھر بھی اگر موت اللہ نے مقدر نہیں کی ہے تو موت اس کو نہیں آ سکتی وہ یمیت اور اللہ ہی موت دیتا ہے اگر آدمی گھر پہ رہے اور کبھی نہ نکلے پھر بھی موت تو نہ ہے اپنے آپ کو چونے کے قلعی شدہ قلعوں میں آدمی نہیں محفوظ کر لے پھر بھی کیا ہوگا موت تو آئی اینما تکونو یدرککم الموت تم جہاں کہیں بھی ہو موت آ کے تمہارا گلا دبا دے گی ولو کنتم فی بروج مشیدہ اگرچہ تم محفوظ قلعوں میں اپنے آپ کو سیف کر لو لیکن وقت مقرر اللہ فرماتا ہے اللہ ہی زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے واللہ بما تعملون بصیر اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر دیکھ رہا ہے کون ایمان کی بات کہتا ہے اس کو جزا دے گا اور جو بے ایمانی کی بات کہے گا اس کو سزا دے گا اور اللہ فرماتا تم افسوس کر رہے ہو جو میدان احد میں شہید ہو گئے تم ان پہ افسوس کر رہے ہو ارے ان کی موت افسوس کے لائق نہیں ہے بلکہ وہ تو سعادت کی موت ہے وہ تو شہادت کی موت ہے ایسی موت تو دنیا پر ہزاروں زندگیاں قربان ہو جائیں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما وَلَئِن قُتُلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور اگر تم اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یعنی شہید کر دیے جاؤ اَوْ مُتُّمْ یہ شہید تو نہیں ہوئے مگر اللہ کے راستے میں نکلے تھے اور وقت آ گیا مر جاؤ اللہ کے راستے میں شہید یا تم مر جاؤ تو پتہ ہے تمہیں اللہ کی طرف سے انعام ملے گا لمغفرت من اللہ ورحمہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت ملے گی اور رحمت ملے گی اور وہ مغفرت اور رحمت کتنی اچھی ہے خیر مما یجمعون وہ بہتر ہے ان تمام چیزوں سے جن کو لوگ سمیٹ رہے ہیں زندہ رہ کر کے اور دنیا کی دولت جمع کر رہے ہیں کل قیامت کے دن پتہ چلے گا اللہ فرماتا لئن متتم او قتلتم لإلی اللہ تحشرون اور اگر تم مر جاؤ یا شہید کر دیے جاؤ یہ بتاؤ جاؤ گے کہاں کہاں جاؤ گے کہاں جائے گے ارے اللہ ہی کے پاس تو جانا ہے تو اللہ کے فرما بردار بن کر کے جاؤ گے تو انعام ملے گا اور باغی بن کے جاؤ گے تو پھر سزا ملے گی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا آگے ذکر ہے اتنی سب تکلیف اللہ کے نبی کو پہنچی پھر بھی آپ نے صحابہ کو سرزنش نہیں کی برا بھلا نہیں کہا اللہ آگے اس کا ذکر کر رہا ہے اور مزید اللہ تعالیٰ دلجوئی کے لیے کہہ رہا ہے پیغمبر ہم نے تو معاف کر دیا ان کے دل بیچاروں کے ٹوٹے ہوئے ہیں زخمی ہیں آپ بھی معاف کر دیں آپ بھی معاف کر دیں سفارش کر رہا ہے اللہ یہ صحابہ کا مقام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہاں اللہ تعالیٰ ان گزارشات کو قبول فرمائے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے